ये देखो बच्चों, ये है बाज। बाज को इंग्लिश में हॉक कहते हैं। हॉक मतलब बाज। ये देखो बच्चों, ये है उल्लू। उल्लू को इंग्लिश में आउल कहते हैं। आउल मतलब उल्लू। ये देखो बच्चों, ये है कबूतर। कबूतर को इंग्लिश में पिजन कहते हैं। कबूतर मतलब पिजन। ये देखो बच्चों, ये है तोता। तोता को इंग्लिश में पैरट कहते हैं। तोता मतलब पैरट। ये देखो बच्चों, ये है मोर। मोर को इंग्लिश में पीकॉक कहते हैं। मोर मतलब पीकॉक।